अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं कि अभी जो मेरे पास DVR है उसका ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है XVR1B04 और इसमें से ये चीज़ की आवाज़ आ रही है टीटी की। ये क्यों आती है अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हार्ड डिस्क नहीं लगी हुई। अगर आपको मैं मेन मेन्यू में जाके स्टोरेज में जाके आपको HDD मैनेजमेंट शो करूँगा तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी हार्ड डिस्क शो नहीं हो रही कि इस पर अभी हार्ड डिस्क नहीं लगी हुई और इसलिए ये आवाज़ दे रहा है। और हम इसको बंद कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं कि वीडियो रिकॉर्डिंग की ऑप्शन नहीं आ रही। सबसे पहले आपने राइट क्लिक करना है, मेन मेन्यू को ओपन करना है। मेन मेन्यू ओपन करने के बाद आपने अलार्म में जाना है। अलार्म को जैसे ही आप ओपन करें तो यहाँ पे आपको लास्ट पे अब नॉर्मेलिटी की ऑप्शन नज़र आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हार्ड डिस्क नो, और इसको आपने ऑफ़ कर देना है और ये इस बजर के बटन को भी आपने ऑफ़ करके अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे उसके बाद वो आवाज़ आना बंद हो जाएगी। दोस्तों एक और चीज़ आपको बताता हूँ कि इस DVR के अंदर आप जो मैंने अभी आपको शो करवाया है मॉडल नंबर, अगर आप इन्फो में जाते हैं और मॉडल नंबर जो चेक करते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है XVR1B04। इस मॉडल के अंदर अगर आप अपने DVR में नेटवर्क में जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन वाईफाई की नज़र नहीं आएगी। अगर आप इसको वाईफाई के ज़रिए, लैन के बजाय वाईफाई के ज़रिए ऑनलाइन करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको उसकी अलग से वीडियो बनाऊँगा। थैंक्स।